सब्सक्राइब में आपका स्वागत है। आज मैं बताऊंगा एक ऐसे ऐप के बारे में जिससे आप किसी भी गाने को अपनी मोबाइल में रिंगटोन की तरह सेट कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं फर्स्ट प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर पे टाइप करेंगे रिंगटोन कटर। यहाँ पे रिंगटोन कटर आ गया है, इस पर हम क्लिक कर देंगे। अब जैसे कि आपके सामने इतने सारे ऑप्शन आए, इसमें से आपको एक तीसरा नंबर क्लिक करना है, इसके इंस्टॉल कर लेना है। जैसे कि मैंने इंस्टॉल कर लिया है तो इसे मैं ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ कट एज सॉन्ग पे आपको क्लिक करना है फर्स्ट में ही, जिसमें इससे कोई भी गाना यहाँ से आप चूज़ कर सकते हैं। तो मैंने चूज़ किया है डिस्को सॉन्ग। अब इसे हम प्ले करके देखते हैं। यहाँ पे आपने देखा कुछ सुना भी कुछ, तो कुछ खास नहीं आप म्यूजिक लगा। हम यहाँ से कुछ बढ़ा कर लेते हैं, दूसरा जो कि म्यूजिक जहाँ से स्टार्ट हुआ है वहाँ से लेते हैं। मैंने इतना सेलेक्ट किया। अब ये भी कुछ बात नहीं बना, मैंने सिर्फ म्यूजिक ही लेता हूँ, बस इतना ही। इतना तक तो ठीक है, बढ़िया है। इसे मैं सेव अप कर लेता हूँ। यहाँ पे सेव पे क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पे आ गया है, क्लोज यहाँ कर दे। अब रिंगटोन यहाँ से चले जाएं। आप चाहें तो यहाँ फाइल में जाकर सर्च कर सकते हैं, या तो फाइल में अपने फ़ोन में जाकर रिंगटोन में चेक कर सकते हैं। तो यहाँ से आप जाएंगे म्यूजिक में, यहाँ पे होगा शायद ये नहीं, मीडियम होना चाहिए। यहाँ से रिंगटोन्स में यहाँ होगा, सुनिए। तो आपने सुना कि डिस्को सॉन्ग का मैंने एक रिंगटोन की भांति बनाया है। यहाँ चाहे तो अपने मोबाइल में सेट कर सकते हैं। सेट पे जाना है, इनकमिंग रिंगटोन, ऐसे यहाँ पे शो कर लिया है। जैसा कि मेरे पास यहाँ पे भी दूसरी मोबाइल नहीं है जिससे मैं चेक करके नहीं बता सकता, फिर भी हो गया है, दिक्कत नहीं की बात नहीं है। तो आपने बहुत ही कम समय में एक किसी भी कि गाने को आपने रिंगटोन बनाकर अपने मोबाइल में आप सेव कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए